हेलो माय डियर स्टूडेंट, नाउ आई स्टार्ट एक्सरसाइज 5.1 व्हिच इज बेस्ड ऑन एंगल्स प्रॉपर्टी. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इज फाइंड द कॉम्प्लीमेंट ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग एंगल्स. आपको 3 क्वेश्चंस गिवन है, आपको इसका कॉम्प्लीमेंट फाइंड करना है. कॉम्प्लीमेंट इज मीन वी नो द डेफिनेशन ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल. व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल? सम ऑफ टू एंगल इज 90 degree. ओके, sum of two angle is 90 degrees, known as complementary angle. So answer, complementary angle is what? Sum of two angle is 90 degree. So यहाँ पर आपको वन एंगल गिवन है, सो इसका कॉम्प्लीमेंट फाइन करना है. तो आपको क्या करना है, 90 में से उस एंगल की वैल्यू को सब्ट्रैक्ट कर देना है. ओके, सो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल ऑफ 20 इज वॉट? 90 - 20, वी गेट 70. Now second is complementary angle of 63 is what? 90 - 63, so 0, 10 - 3, 7, and 8 - 6 is 2, so answer is 27. Now third one is complement angle of 57 is, complement of 57 is what? 90 - 57, we get 33. Now question number second is find the supplement of each of the following. Supplement of each of the following, we know that the supplementary angle is what? Sum of two angle is 180 degree. It means two angles का sum कितना होता है? 180 degree. Now first is 106. So what is the supplement of 105. So what is the supplement of 105? 180 - 105. So 180 - if we subtract 105 from 180, we get 75. Now supplement of 87 is what? 180 - 87, we get 93. Now supplement of 154 is what? 180 - 157, so we get 26. Okay, now question number third is identify which of the following pairs of angle are complementary and which are supplementary. Okay, यहाँ पे आपको identify करना है कि which pair of angle is complementary and which are supplementary. So we know the definition of complementary and supplementary angle. Okay, so complementary is what? Sum of two angle is 90 degree, and what is supplementary? Sum of two angle is 180 degree. Okay, so now first is 65 and 115. If we already I define here, if sum of two angle is 180, then it is known as supplementary angle. If sum of two angle is 90, then it is known as complementary angle. Okay, so if two angles ka sum 180 hoga, then it is supplementary, and if two angles ka sum 90 degree hoga, then it is complementary. Okay, so first is 65 + 115, so sum of 65 and 115 180, so it is supplementary. Now second is 63 + 27, which is 90, so it is complementary. Similarly do. Okay, following. Now question number 4 is find the angle which is equals to its complement. Okay, क्या है आपको find करना एंगल को which is equals to its complement. So we let one of the two angle to equal complementary angle be x. So we know the definition of complementary angle, what? Sum of two angle is 90. So we take x as a both angle, so x plus x equal 90. It means x plus x what? 2x equal 90. So x equal 90 upon 2. So 2 से इसको cancel out करेंगे, 2 4 जा 8, 1 remaining बचा, 2 5 जा 10. Okay, so x equal 45. So 45 is the equal to its complement. Okay, 45 plus 45 is 90. So sum of two angle is 90. It is known as complementary angle. Now question number 5 is find the angle which is equals to its supplement. Okay, supplement find करना, it means if we take x, x be the two angle of its supplement. So x plus x is what? 180, because supplement angle sum of two angle is 180. Okay, so 2x equal 180. So x equal 180 upon 2. So we get x equal 90. So 90 is equals to its supplement. Okay, because 90 plus 90, we get 180. Now question number 6 is in a given figure, angle 1 and angle 2 are supplementary angle. Okay, what? Supplementary angle. It means sum of two angle is 180. Okay, यहाँ पर वैसे भी आपको ये straight line given है, so sum of two angle is also 180 degree. If angle 1 is decreased, what change should take place in angle B so both the angles remain still supplementary? Okay,
क्या कर रहा है आपको, एंगल वन डिक्रीज करना है आपको, डिक्रीज इट मीन इस फॉर्म में आपको इधर आपको कन्वर्ट करना है. सो व्हाट चेंज इन एंगल बी, सो इफ एंगल वन इज डिक्रीज देन एंगल टू इज इंक्रीज. ऑलरेडी एंगल वन आपका इधर मूव करेगा लेफ्ट साइड, सो एंगल टू भी आपका इंक्रीज होता जाएगा. ओके, इन द सेम मेजर कैसी कंडीशन आ जाएगी आपके पास, स्ट्रेट लाइन पर आपके पास दोनों एंगल क्या हो जाएंगे, बिल्कुल इक्वल पोजिशन पर हो जाएंगे. सो इट इज ऑल्सो 90 एंड इट इज ऑल्सो 90 एंड सम ऑफ 90 प्लस 90 वी गेट 80. सो इफ एंगल वन इज डिक्रीज देन एंगल टू विल इंक्रीज विद द सेम मेजर. सो बोथ एंगल स्टिल रिमेन सप्लीमेंट्री. सप्लीमेंट्री इज मीन्स एंगल वन प्लस एंगल टू वी गेट 90 प्लस 90 वी गेट 180. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 7th इज कैन टू एंगल बी सप्लीमेंट्री बोथ ऑफ देम आर फर्स्ट इज एक्यूट. इफ टू एंगल इज सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री एंगल इज वॉट, सम ऑफ टू एंगल, इट मीन्स एंगल वन प्लस एंगल टू वी गेट 180. सो इफ वी टेक टू एक्यूट एंगल, वॉट इज एक्यूट एंगल, ये एक्यूट एंगल इज मेजर इज लेस देन 90. लेस देन 90 सपोज वी टेक 80, सो 80 प्लस 80 इज इक्वल 170. सो इट इज नॉट 180, सॉरी 80 प्लस 80 इज इक्वल 160. सो इट इज नॉट इक्वल टू 180. सो नो, बिकॉज सम ऑफ टू एक्यूट एंगल इज लेस देन 180. ओके, टू एक्यूट एंगल का सम ऑलवेज क्या होता है आपका, लेस देन 180 होता है. सो इट इज नॉट सप्लीमेंट्री. नाउ सेकेंड इज ऑब्ट्यूज एंगल. ऑब्ट्यूज एंगल इज वॉट, सम ऑफ टू एंगल इज ग्रेटर, सॉरी ऑब्ट्यूज एंगल इज द मेजरमेंट ऑफ एंगल इज ग्रेटर देन 90. सो इफ यू टेक ग्रेटर देन 90, इट मीन्स 95 प्लस 100, सो वी गेट 195, विच इज ग्रेटर देन 180, नॉट इक्वल्स टू 180. सो नो, बिकॉज द सम ऑफ टू ऑब्ट्यूज एंगल इज मोर देन 180, 195 इज ग्रेटर देन 180. ओके, नाउ थर्ड वन इज राइट एंगल. Now if we take right angle is what, 90. So if we take 90 plus 90 is equals to 180, which is exact equals to supplementary angle. So yes, because sum of two right angle is 180. Okay, now question number 8 is an angle is greater than 45. An angle is greater than 45. Is its complementary angle greater than 45 or equal 45 or less than 45? So let the complementary angle be x and y. We take, let the complementary angles be x and y. That means x plus y equal 90, because sum of two complementary angle is 90 degree. Okay. Now it is given that x is greater than 45. Okay. So x is greater than 45. Adding y both sides. So x plus y also and 45 plus y. So x plus y is what, 90. So we put the value of x plus y is 90. So 90 is greater than 45 plus y. So 90 is 45 ko open LHS mein shift karenge to minus 45. So 90 minus 45 we get 45. So 45 is greater than y. It means y is less than 45. Okay, y is less than 45. Thus, its complementary angle is less than 45. Okay, so answer is the complementary angle is less than 45. Now, question number 9th is in the adjoining figure. First question is, if angle 1 adjacent to angle 2, angle 1 is adjacent to angle 2 because it has common vertex O, common arm OC, and different arm OA and OE. So yes, if angle AOE, in angle AOC, OC is a common arm. Okay, now second is angle AOC adjacent to angle AOE, angle AOC is adjacent to angle AOE. So no, because they have no common arm on opposite side of common arm. Okay, common arm नहीं है उसकी opposite sides के common arm की. Now third one is, do angle COE, okay, it means angle 2, and angle EOD, okay, form a linear pair. So yes, they form a linear pair because it is a straight line. This is straight line and angle 2 plus angle 4 is we get
सम ऑफ टू एंगल इज 180। स्ट्रेट लाइन का टोटल एंगल्स का सम कितना होता है 180 डिग्री। ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 4 इज आर एंगल बीओडी एंड एंगल डीओए सप्लीमेंट्री। एंगल बीओडी एंड एंगल बीओए बीओडी एंड डीओए इज सप्लीमेंट्री। सो एंगल बीओडी इज दिस एंगल 4। ओके, एंड एंगल डीओए इज दिस। सो फोर्थ इज यस दे आर सप्लीमेंट्री बिकॉज एंगल 4 प्लस एंगल 5 द सम ऑफ टू एंगल इज ऑल्सो 180। सो इट इज सप्लीमेंट्री। नाउ फिफ्थ वन इज एंगल 1 वर्टिकली अपोजिट टू एंगल 4। सो एंगल 1 इज वर्टिकली अपोजिट टू एंगल 4 बिकॉज एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 4 बिकॉज दिस टू लाइन्स आर इंटरसेक्ट ईच अदर। ओके, दिस टू लाइन्स। नाउ सिक्स वन इज वॉट इज द वर्टिकली अपोजिट एंगल ऑफ 5। सो वर्टिकली अपोजिट ऑफ एंगल 5 इज वॉट एंगल सम दिस एंगल। देखिए आप यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट ऑफ एंगल दिस इज दिस, इट मीन्स सम ऑफ 2 + 3। ओके, सो वर्टिकली अपोजिट ऑफ एंगल 5 इज एंगल सी ओ डी। ओके, इन राइट इन लैंग्वेज फॉर्म, सो एंगल सी ओ डी। नाउ क्वेश्चन नंबर 10 इज इंडिकेट विच पेयर्स ऑफ एंगल आर फर्स्ट इज वर्टिकली अपोजिट एंगल एंड सेकेंड इज लीनियर पेयर। सो वी नो दैट वर्टिकली अपोजिट एंगल इज वॉट, इफ टू लाइन आर इंटरसेक्ट देन अपोजिट एंगल आर नोन एज वर्टिकली अपोजिट एंगल। सो हियर वर्टिकली अपोजिट एंगल ऑफ एंगल 1 इज एंगल 4 बिकॉज बोथ आर वर्टिकली अपोजिट एंगल एंड एंगल 5 इज इक्वल टू एंगल सम ऑफ एंगल 2 + 3। ओके, एंड लीनियर पेयर इज वॉट, इट इज स्ट्रेट लाइन। सो सम ऑफ 1 + 5, इट आई टेक दिस स्ट्रेट लाइन, सो सम ऑफ 1 + 5 वी गेट 180। इट मीन्स बोथ आर लीनियर पेयर एंड 5 + 4 ऑल्सो। देखिए आप यहाँ पर वन सेकेंड, ये 4 and 5 बिकॉज दिस इज ऑल्सो स्ट्रेट लाइन, सो 4 and 5 आर लीनियर पेयर। ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 11 इज इन द फॉलोइंग फिगर इफ एंगल 1 एडजेसेंट टू एंगल 2 गिव रीजन। सो रीजन एंगल 1 इज एंगल्स 2 आर एडजेसेंट, आपको चेक करना है तो आपको रीजन देना है, बट एंगल 1 एंड एंगल 2 आर नॉट एडजेसेंट बिकॉज देयर वर्टेक्स इज नॉट कॉमन बिकॉज वर्टेक्स ऑफ एंगल 1 इज दिस एंड वर्टेक्स ऑफ एंगल 2 इज दिस। ओके, सो दे बोथ आर नॉट कॉमन, सो एंगल 1 एंड एंगल 2 आर नॉट एडजेसेंट एंगल। ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 12 इज फाइंड द वैल्यू ऑफ एंगल एक्स वाई जेड इन ईच ऑफ द फॉलोइंग। ओके, आपको एंगल एक्स वाई एंड जेड की वैल्यू फाइंड करना है आपको फिगर के अंदर। सो फर्स्ट वन इज एंगल एक्स इक्वल 15 बिकॉज वी नो दैट वर्टिकली अपोजिट एंगल इज वॉट सम ऑफ अपोजिट एंगल्स, सॉरी अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, सो हियर 55 इज इक्वल टू एक्स, सो एक्स इक्वल 55, सो नाउ वैल्यू ऑफ एक्स इज 55 बाय द रीजन इज वर्टिकली अपोजिट एंगल। नाउ 55 प्लस वाई इक्वल 180। नाउ आई टेक 55 प्लस वाई, नाउ इट इज स्ट्रेट लाइन, सो दिस बोथ एंगल सम इज इक्वल 180 बाय द डेफिनेशन ऑफ लीनियर पेयर। सो नाउ वाई इक्वल 180 माइनस 55, सो वी गेट वाई इक्वल 125। सो सिंस वाई इज, देखिए यहाँ पर आपका वाई अल्टरनेट सॉरी वर्टिकली अपोजिट एंगल है जेड का, है ना। ओके, सो जो वैल्यू आपकी वाई की होगी वही आपकी किसकी होगी, जेड की। सो वाई इक्वल 125, सो वी गेट जेड ऑल्सो 125। सो एक्स इक्वल 55, वाई इक्वल 125 एंड जेड इक्वल 125। इन सेकेंड फाइंड एक्स वैल्यू ऑफ एक्स वाई एंड जेड, सो आई टेक दिस एग्जाम्पल, सो इट इज स्ट्रेट लाइन, द सम ऑफ ऑल एंगल इज 180 बाय द लीनियर पेयर। सो या एंगल ऑन स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन के एंगल्स का टोटल सम कितना होता है 180 डिग्री। सो 40 + x + 25 वी गेट 180। सो 40 + 25 = 65 + x इक्वल 180। सो x इक्वल 180 माइनस 65, सो वी गेट x इक्वल 115। नाउ अगेन 40 + y = 180। देखिए आपका 40 + y बिकॉज इट इज स्ट्रेट लाइन, सो सम ऑफ दिस एंगल इज 180 बाय द डेफिनेशन ऑफ लीनियर पेयर। सो
40 प्लस वाई इक्वल 180, सो वाई इक्वल 180 माइनस 40, सो वाई इक्वल, नाउ इट इक्वेशन फर्स्ट, ऑल्सो वाई प्लस जेड इक्वल 180, वाई प्लस जेड इक्वल 180, सो वाई प्लस जेड इक्वल 180, इट मीन्स नाउ आई टेक अगेन इन डायग्राम, सो वाई प्लस जेड बिकॉज इट इज ऑल्सो स्ट्रेट लाइन, सो सम ऑफ दिस टू एंगल इज ऑल्सो 180 बाई द डेफिनेशन ऑफ लीनियर पेयर, सो वाई प्लस जेड इक्वल 180. नाउ वाई वैल्यू ऑफ वाई इज 140, सो आई पुट 140 प्लस जेड इक्वल 180, सो आई गेट जेड इक्वल 180 माइनस 140, सो 40. सो एक्स इक्वल 115, वाई इक्वल इज वॉट, वाई इक्वल 140 एंड जेड इक्वल वॉट 40. ओके, सो नाउ क्वेश्चन नंबर 13, फिल इन द ब्लैंक्स. इफ फर्स्ट वन इज इफ टू एंगल आर कॉम्प्लीमेंट्री देन द सम ऑफ देयर मेजर इज 90 degree, ऑब्वियसली बाय द डेफिनेशन ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल. ओके, सो एंसर इज 90 degree. नाउ सेकेंड इज इफ टू एंगल्स आर सप्लीमेंट्री देन सम ऑफ देयर मेजर इज 180 degree. ओके, नाउ थर्ड वन इज टू एंगल फॉर्मिंग ए लीनियर पेयर आर सप्लीमेंट्री बिकॉज सप्लीमेंट्री इज वॉट, बिकॉज सम ऑफ टू एंगल इज 180 बाई द डेफिनेशन ऑफ लीनियर पेयर. नाउ फोर्थ वन इज इफ टू एडजेसेंट एंगल आर सप्लीमेंट्री, टू एडजेसेंट एंगल आर सप्लीमेंट्री, दे फॉर्म ए लीनियर पेयर. टू एडजेसेंट आर सप्लीमेंट्री इट मीन्स 180, सो दे फॉर्म ए लीनियर पेयर. नाउ फिफ्थ वन इज इफ टू लाइन इंटरसेक्ट ए पॉइंट देन द वर्टिकली अपोजिट एंगल आर ऑलवेज इक्वल. ओके, इफ टू लाइन इंटरसेक्ट ईच अदर देन वर्टिकली अपोजिट एंगल आर ऑलवेज इक्वल. ओके, नाउ सिक्स वन इज इफ टू लाइन इंटरसेक्ट एट ए पॉइंट एंड इफ वन पेयर ऑफ वर्टिकली अपोजिट एंगल आर एक्यूट एंगल देन द अदर पेयर ऑफ वर्टिकली अपोजिट एंगल इज वॉट, ऑब्ट्यूज, बिकॉज इफ वन एंगल इज एक्यूट इट मीन लेस देन 90, सो वन एंगल वॉट होगा आपका ग्रेटर देन 90, बिकॉज सम ऑफ वन एक्यूट एंगल एंड वन ऑब्ट्यूज एंगल वी गेट 180. ओके, सो एंगल इज ऑब्ट्यूज एंगल. नाउ क्वेश्चन नंबर 14 इज इन द एडजॉइनिंग फिगर नेम द फॉलोइंग पेयर्स ऑफ एंगल. आपको फिगर को नोट करके आपको पेयर्स के नेम देना है. फर्स्ट इज ऑब्ट्यूज वर्टिकली अपोजिट एंगल, सो ऑब्ट्यूज वर्टिकली अपोजिट एंगल मीन्स ग्रेटर देन 90 एंड इक्वल्स टू ग्रेटर देन 90 एंड वर्टिकली अपोजिट एंगल इज वॉट, एंगल ऑफ ए ओ डी. आप नाउ वी सीन डायग्राम, एंगल ए ओ डी इज इक्वल्स टू एंगल बी ओ सी, बोथ आर ग्रेटर देन 90 बिकॉज 90 इज दिस, सो इट इज ग्रेटर, ऑल्सो दिस इज ग्रेटर. नाउ सेकेंड वन इज एडजेसेंट कॉम्प्लीमेंट्री एंगल. एडजेसेंट कॉम्प्लीमेंट्री एंगल इट मीन्स 90 degree, सो एडजेसेंट कॉम्प्लीमेंट्री एंगल मीन्स एंगल विच हैव कॉमन वर्टेक्स, कॉमन आर्म एंड नॉन कॉमन आर्म आर ऑन आइदर साइड ऑफ कॉमन आर्म, द सम ऑफ एंगल इज 90, सो एंगल ऑफ ए ओ बी इज लेस देन 90, सॉरी कॉमन आर्म एंड एंगल ऑफ ए ओ ई, बिकॉज बोथ हैड अ कॉमन आर्म, सॉरी कॉमन वर्टेक्स ओ, कॉमन आर्म ओ ए एंड डिफरेंट आर्म ओ ई एंड ओ ई. ओके, नाउ थर्ड वन इज इक्वल सप्लीमेंट्री एंगल. सो इक्वल सप्लीमेंट्री एंगल मीन्स सम ऑफ एंगल इज 180 एंड सप्लीमेंट एंगल आर एंगल ऑफ ए ओ ई एंड एंगल ऑफ डी ओ ई, बिकॉज सम ऑफ टू एंगल इज 180, 90 एंड 90, 180. नाउ फोर्थ इज अनइक्वल सप्लीमेंट्री एंगल. सो अनइक्वल सप्लीमेंट्री एंगल इज सम ऑफ एंगल इज 180 एंड सप्लीमेंट एंगल आर अनइक्वल, इट मीन्स एंगल ऑफ ए ओ ई एंड एंगल ऑफ ई ओ सी. ओके, एंड एंगल ऑफ अनइक्वल इट मीन्स वन लेस एंड वन ग्रेटर. ओके, इट मीन्स सपोज दिस एंगल इज 45, सो इट इज 135. सिमिलरली एंगल ऑफ ए ओ डी एंड डी ओ सी एंड एंगल ऑफ ए ओ बी एंड बी ओ सी. नाउ फिफ्थ वन इज एडजेसेंट एंगल दैट डू नॉट फॉर्म ए लीनियर पेयर. सो एडजेसेंट एंगल दे डू नॉट लीनियर पेयर इट मीन्स एंगल हैव कॉमन रे बट द एंगल्स इन अ लीनियर पेयर आर नॉट सप्लीमेंट्री, इट मीन्स सम ऑफ टू एंगल इज नॉट 180. सो विच एंगल, एंगल ए ओ बी एंड एंगल ए ओ ई एंड एंगल सेकेंड इज एंगल ए ओ इज
एंड एंगल AOD एंड थर्ड वन इज एंगल AOD एंड एंगल CODR एडजेसेंट एंगल दैट डू नॉट फॉर्म ए लीनियर पेयर. ओके स्टूडेंट्स, सो थैंक यू सो मच.